आज का मौसम कुछ बादलों भरा है और कनक की कटाई भी हो चुकी है रात को यहाँ पे। तो अभी आगे देखो मौसम क्या करता है। अभी 2-3 दिन के लिए बताया गया है कि बारिश है, बट देखो अभी मौसम में किस तरह से करवट आती है। और बाकी तकरीबन फसल की कटाई हो चुकी है। सारे खेत खाली सुनसान।